आप सभी कैंडिडेट्स का स्वागत है एसएससी सीजीएल 2022 की इस वीडियो में। अगर अभी तक आपने हमारे एसएससी सीजीएल 2023 की स्ट्रेटेजिक वीडियो नहीं देखी है तो आप ज़रूर उस वीडियो को देख लीजिएगा, वह हमारे चैनल पर ही मौजूद है। उस वीडियो में हमने बताया है कि किस तरीके से आप एसएससी सीजीएल 2023 को लेकर कब उसके एप्लीकेशन फॉर्म रिलीज होंगे, कब एग्ज़ाम डेट होगी और कितनी पोस्ट पर परीक्षा कंडक्ट करवाई जा सकती है, इन सभी महत्वपूर्ण बिंदुओं पर हमने उस वीडियो में बात की है। तो एसएससी सीजीएल 2023 का पेपर देने वाले सभी कैंडिडेट से रिक्वेस्ट है उस वीडियो को जरूर देखें। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सीजीएल मेंस दे रहे कैंडिडेट्स को लेकर। देखिए, हमने आपको बताया कि एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या रह सकती है और लग भी इतना ही रहा है कि आपके एक्सपेक्टेड कट ऑफ इससे कम तो जाएगी नहीं। इसका मेन कारण है क्योंकि पेपर का जो वेवर है, खास करके जो आपका मैथमेटिक्स और रीजनिंग का वेवर है, वह इस और इंडिकेशन दे रहा है कि आपकी कट ऑफ जो है कम ही रह ज़्यादा रह सकती है, यानी ज़्यादा रह सकती है, कम रहने की संभावना कम है। लेकिन इस वीडियो में हम कट ऑफ से लेकर बात करने वाले हैं आपके टाइपिंग को लेकर। देखिए, टाइपिंग को लेकर कैंडिडेट्स के बीच में बड़े सवाल आ रहे हैं और बहुत से ऐसे कैंडिडेट्स हैं जिनकी टाइपिंग पूरी नहीं हो पाई है। यानी बहुत से ऐसे कैंडिडेट्स हैं जिनके 16 की डिप्रेशन आए हैं, किसी के 1500 की डिप्रेशन ही रह गए हैं, या किसी के 1700 आ गए हैं और किसी के 1800 आ गए हैं। उन सभी कैंडिडेट्स का सवाल यही है कि उनके यदि 2000 की डिप्रेशन पूरे नहीं हुए हैं, क्या वह पेपर में सफल नहीं हो पाएंगे। देखिए, आपको पहले ही स्पष्ट करना चाहेंगे, जो एरर है वह जनरल कैटेगरी में 20% का एरर दिया गया है और जो रिजर्व कैटेगरी है खासकर और एससी और एसटी कैटेगरी है, उनमें वो एवरेज जो है 30% कर दिया गया है। और अगर आप एवरेज के हिसाब से देखें, मैक्सिमम जो है खासकर जो एससी के और एसटी कैटेगरी के कैंडिडेट्स हैं, उनका 2000 का 30% अगर आप निकालेंगे तो वह बैठता है आपका 1400। यानी अगर आप एक्यूरेसी के साथ, पूरी 100% एक्यूरेसी के साथ 1400 की डिप्रेशन भी टाइप कर सकते हैं तो आप एक पोस्ट के लिए तो कम से कम एलिजिबल हो ही जाएंगे। तो आपको इसकी चिंता नहीं करनी है। एक्यूरेसी will be play a significant role ड्यूरिंग द टाइपिंग। यानी आपकी एक्यूरेसी ये डिसाइड करेगी खास करके उन कैंडिडेट्स की जो कैंडिडेट्स जो है लगभग 1400 1500 1600 इनफ पे पहुंच जावे हैं कि एक्यूरेसी अगर उनकी एक्यूरेट रहती है तो डेफिनेटली दे विल पास इन देयर टाइपिंग स्टेट। और हम उनकी बात नहीं कर रहे हैं जो जिनकी 2000 से ऊपर है, बट डेफिनेटली उन्होंने क्वालिफाई कभी भी आए, लेकिन हम उनकी बात कर रहे हैं जो टाइपिंग से पहले ही रह जाते हैं। उनको यही कहेंगे कि उनकी एक्यूरेसी विल डिसाइड दैट दे विल गेट a their dream job or not. So that's the news regarding your SSC CGL एग्ज़ाम। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। टाइपिंग को लेकर होपफुली आने वाले समय में जो भी कैंडिडेट पेपर देने वाले हैं उनके सभी सवाल समाप्त हो गए होंगे, और जो पेपर दे चुके हैं उनको भी ध्यान रखना है कि ज़्यादा टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। और ये रही आपकी एक्सपेक्टेड कट ऑफ जिसको लेकर हमने बताया था, और बहुत जल्द आंसर की एक्सपेक्टेड कट ऑफ रिजल्ट से जुड़ी वीडियो आपको इस चैनल पर मिलती रहेंगी। फिर इस वीडियो में इतना ही। आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं एक्सपेक्टेड कट ऑफ जो वेरियस न्यूज रिपोर्ट्स एनालिसिस के बाद बनाई है, और जैसे ही आंसर की जाएगी तो एक न्यूज़ सेपरेट एक्सपेक्टेड कट ऑफ की वीडियो बन जाएगी। धन्यवाद।